तो हेलो दोस्तों, आज हम चलने वाले हैं नरोजाबाद पाली, जो कि आप पीछे हाईवे देख सकते हैं। ये नरोजाबाद पाली का हाईवे है। तो वहाँ से एक फ़ोन आया था, फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में समस्या ये आ रही है कि बहुत तेज़ साउंड कर रहा था और स्पिन चलने टाइम में कस्टमर का ऐसा कहना कि ऐसा लग रहा है भैया कि मशीन पलट जाएगी। तो मैं उसको फ़ोन में कह दिया था कि भैया आप ऑफ़ कर दीजिए मशीन को, मैं आके देख लेता हूँ, उसके बाद आप भले चला सकते हैं। तो आइए चलते हैं कस्टमर के घर, देखते हैं क्या समस्या है। तो ये 100% इसका बैरिंग का प्रॉब्लम है। इसमें खोल के देखते हैं कि बैरिंग ख़राब है कि इसका हिंज ख़राब है। तो आइए खोल के देखते हैं। ये देख लीजिए, जिसका हिंज भी सड़ गया है, बट बैरिंग इसकी पूरी तरीके से ख़राब है। तो बैरिंग भी चेंज करेंगे, साथ में इसका हिंज भी चेंज कर देंगे। ओके गाइस।